अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल कुक विद शबनम। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक होम रेमेडी जो कि काढ़े की है। ये सर्दियों के मौसम में बहुत ही बेनिफिशियल है। अक्सर सर्दियों के मौसम में बड़े बूढ़ों बच्चों सबको सर्दी जुकाम लग ही जाती है। तो इस काढ़े को हम बनाकर बच्चे बड़ों को दे सकते हैं ताकि वो जल्दी रिकवर हो सकते हैं। ये कोई भी ले सकता है, ये हम सिरप के तरह यूज़ कर सकते हैं। तो इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए, 3 इंच अदरक की। अगर आपके पास अदरक नहीं है तो आप अदरक की पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। 3 दालचीनी, ये सिनेमन स्टिक, 2 हरी इलायची, 1/2 टीस्पून काली मिर्च, इसे हम कूट लेंगे। 4 से 5 लौंग, 1/2 टीस्पून अजवाइन, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर। ये तुलसी है, अगर आपके पास तुलसी नहीं है, ये मेरी फ्रेश तुलसी है। अगर आपके पास तुलसी नहीं है तो आप तुलसी की पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल है। और 1 ग्लास पानी। तो हम काढ़े बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैं सॉस पैन ले लेती हूँ, आप कोई भी बर्तन में बना सकती हैं। इसमें हम 1 ग्लास पानी डालेंगे। अब हम इसमें लौंग डालेंगे। ये लौंग हमारे कफ़ को निकाल देती है, हमारी जो खांसी होती है उसमें कफ़ जम जाती है, तो ये लौंग हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इससे हमारी कफ़ आसानी से निकल जाती है। अब इसमें हम काली मिर्च डालेंगे। काली मिर्च हमने दरदरा कूट लिया है। अब हम इसमें दालचीनी डालेंगे। दालचीनी से हमारी सर दर्द जो होती है, जब हमको खांसी होती है तो बहुत सर दर्द होती है, तो वो सर दर्द को ठीक करती है दालचीनी। अब इसमें हम तुलसी लीव्स डालेंगे। तुलसी लीव एंटीबायोटिक है, इससे बैक्टीरिया, जो खांसी ज़ुकाम में बैक्टीरिया होती है उसको पूरी ख़त्म करती है। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, इसमें हमारी काढ़े में हमारी बॉईल आ चुकी है। तो अब हम इसमें अजवाइन डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम कूटी हुई अदरक डालेंगे। अदरक जो है वो हमारी जो बदन हाथ में दर्द होती है उसको ठीक करता है। अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर भी हमारी एंटीबायोटिक ही है, इससे भी हमारी बदन हाथ बहुत जो दर्द रहती है उसे ठीक करता है। मतलब इसमें सारी आइटम जो भी पड़ रही है सब एंटीबायोटिक है। अब इसमें हम हरी इलायची डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हरी इलायची से तो हमारी फ्लेवर अच्छी होगी एक तो, और दूसरी हमारी हरी इलायची से जो बुखार होती है वो भी उतरती है। अब इसे हम 2 मिनट तक बॉईल करते हैं ताकि जितनी भी हमने इंग्रेडिएंट्स डाली है वो सारी इंग्रेडिएंट्स पानी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। इसे हम मीडियम फ्लेम पर 2 मिनट तक बॉईल करेंगे। तो ये देखिए हमारी बॉईल हो चुकी है अच्छे से। अब हम इसमें गुड़ डालेंगे। गुड़ सॉरी मैंने आपको मेंशन नहीं किया था। गुड़ हम इसमें 2 टुकड़े डाल रहे हैं। अब गुड़ को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये धीरे धीरे पानी में पिघल जाएगी गुड़। तो ये देखिए हमारी काढ़ा गाढ़ी हो चुकी है। मैंने इसे 2 मिनट तक और पकाया है और हमारी काढ़ा कुछ इस तरह की है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। अब हम इसकी फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे छान लेते हैं हम। इसे पूरे कुल मिलाकर हमने 5 to 7। तो ये देखिए हमारा काढ़ा गाढ़ी हो चुकी है। मैंने इसे और 3 से 4 मिनट पकाया है। तो ये देखिए हमारी काढ़ा कुछ इस तरह की हुई है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए। तो इसे हम पूरा मिलाकर 10 मिनट्स मैंने इसे पकाया है। तो अब हम इसकी फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे हम छलनी से छान लेते हैं। तो ये देखिए हम इसे छान लेते हैं। अब हम इसे साइड कर देते हैं। तो ये देखिए हमारी काढ़ा बिल्कुल रेडी है। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह। ये जब ठंडी हो जाएगी तो मैं इसे जार में बंद करके रख दूंगी। आप किसी को भी सर्दी खांसी या बुखार या सर में दर्द जो भी है तो आप इसे दिन भर में 3 बार दीजिए। इससे इंशाल्लाह बहुत ही जल्द फ़ायदा होगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी, और अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और हमें कमेंट में बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे न्यू रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।